Hello students, welcome back to my YouTube channel. So this is SSLC subject wise last year question paper with answer. So just to explain how you have to answer the question from this video, you get to know how we should answer questions. So from let's get started. If you are new to my channel, subscribe my channel and share it to your friends and stay tuned for more such updates. And important questions from chapter wise math, science and social series has started. Go check out my channel and check the playlist. You will get the important questions from that chapter. Next come to this paper. So choose the correct answer. 8 choose the correct answer was there. 1 each carries 1 marks. Madhur shabd ka vilom shabd kya hai? Answer is kathor. Next nimn mein se bahuvachan rupi shabd ladkiyan C. Niharna shabd ka paryavachi shabd dekhna. Shraddhanand shabd mein sandhi hai, dirgh sandhi. Nimn mein se upsarg yukt shabd hai behosh. Prachin Bharat mein ग्रामों की दशा अच्छी थी. सो उपयुक्त वाक्य में प्रयुक्त विराम चिन्ह पूर्ण विराम. घर बाहर निम्न में से इस समास का उदाहरण दीजिए. द्वंद्व समास. निम्न विशेषणों में भाववाचक संज्ञा सफलता. सो मैच द फॉलोइंग वाज देयर. वजीर अली जाबा सिपाही. सुलेमान सबका रखवाला. करुणामय दूसरों पर दया करने वाला. पर्वत प्रदेश में पावस. सुमित्रा नंद पंत. नेक्स्ट थर्ड मेन एक एक वाक्य में आंसर लिखिए. सो दिस इज द क्वेश्चन. हियर इज द आंसर. हाउ यू हैव टू राइट द आंसर्स. दिस आर ऑल योर टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस ओनली. सो हियर विथ क्वेश्चन एंड आंसर्स आर गिवन. नेक्स्ट कम टू फोर्थ मेन. दो तीन वाक्य में आंसर लिखिए. फॉर 2 मार्क हाउ मच यू हैव टू राइट सी. At least 2 points you have to write. Here with question with answer I am giving. गिन्नी का सोना शुद्ध सोने से कैसा अलग है. So make points and write 2 points. You will get marks easily. So this is 2 to 3 points you have to write. If you want to copy down this answer, slow down the video and copy down the answer. I'll take screenshot. So these are all the answer because this is has this answers in your textbook only. So I am not reading this. So these are all the questions you have to, how much answer you have to write, just see. This is the answer. Athava question answer is also there. So read question carefully and for that respect your answers. Next one, aashay spasht kijiye. This is 3 mark question. Khula challenge dekhkar aisi sabha pehle nahi ki gayi thi. तो कानून भंग के साथ 26 जनवरी 1931 के दिन मैदान में चलने वाली सभा एक ओपन लड़ाई थी. जो लोग काम कर रहे थे उन्हें रोकने की सूचना इंस्पेक्टर द्वारा दे दी गई थी. इधर काउंसिल की ओर से नोटिस निकल गया था कि ठीक 4:24 पर झंडा फहराया जाएगा और मोनूमेंट के नीचे स्वतंत्रता की प्रतिज्ञा पढ़ी जाएगी. इन बातों को स्पष्ट करने के लिए उपयुक्त वाक्य का उल्लेख किया गया है. सो वाई दिस हियर वन स्टेटमेंट इज गिवन. सो दिस स्टेटमेंट्स दैट मीन्स यू हैव टू राइट संदर्भ लाइक फ्रॉम वेयर वाई इट हैपन्स वेयर इट हैपन्स. So what is happening in that situation you have to write. So for 3 mark question you have to write 3 to 4 points. So for that you have to read all lessons. Okay, so read the question and see the answers. How you have to write the answers for 3 mark question. 2 through 3-4 points you have to write. This would be 9 questions will be there, very important. So this you can answer only when you read your textbook. Next, निम्नलिखित दोहों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए. हियर दोहे इज गिवन. सो दिस इज आल्सो फ्रॉम योर चैप्टर ओनली टेक्स्ट बुक ओनली दोहे. सो दोहे यू हैव टू राइट इन योर इजी लैंग्वेज. यू हैव टू एक्सप्लेन अबाउट दैट. गद्यांश के अनुवाद कन्नड़ का या अंग्रेजी में करिए. सो हियर फ्रॉम पैराग्राफ इज गिवन. दैट पैराग्राफ यू हैव टू कन्वर्ट इट इन टू कन्नड़ा आर एल्स इन इंग्लिश. So in English this is, in Hindi, in Kannada this one.
नेक्स्ट निम्नलिखित प्रश्नों का 5 या 6 वाक्यों में लिखिए। बड़े भाई साहब को के विशेष गुणों पर प्रकाश डालिए। दिस इज फ्रॉम चैप्टर। सो हियर सी पॉइंट वाइज इफ यू राइट यू कैन स्कोर मोर। सो ट्राई टू राइट पॉइंट वाइज आंसर्स। नेक्स्ट वन पद्य पूर्ण कवितांश पूर्ण कीजिए। सौरभ फैला विपुल धूप बंद दट वन। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों का द पैसेज इज गिवन। यू हैव टू रीड पैसेज केयरफुली एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन फॉर दैट। देयर आंसर्स आर गिवन। नेक्स्ट वन हियर निबंध लिखिए। दैट मीन्स एसे यू हैव टू राइट। पर्यावरण फर्स्ट वन, सेकेंड वन पुस्तकालय, थर्ड वन समाचार पत्र। सो प्रस्तावन विषय विस्तार उपसंहार। इट लाइक वाइज यू हैव टू राइट एंड एक्सप्लेन अबाउट दैट। दैट मीन्स हियर पीटीके प्रस्तावन पीटीके देन डेवलपमेंट देन कंक्लूजन। लाइक वाइज यू हैव टू पुट हेडलाइन एंड एक्सप्लेन अबाउट दैट। सो नेक्स्ट इज पत्र लिखिए 5 मार्क क्वेश्चन। सो दिस इज इट। सो दिस इज द मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन फॉर योर पत्र लिखिए। प्रेषक का पता व दिनांक अष्ट बरद्रे 0.5 मार्क्स। पत्र पाने वाले का पता एड्रेस ऑफ 2 देन दैट इज 0.5 मार्क्स। संबोधन 4.5 मार्क्स। विषय 4.5 मार्क्स। सो द डिवाइड द मार्क्स फॉर दैट। सो दिस इज योर थर्ड लैंग्वेज हिंदी पेपर। स्टे ट्यून फॉर नेक्स्ट सब्जेक्ट।